क्या आपको पता है प्लेन के इंजन को हमेशा ऑन करके ही साफ क्यों किया जाता है, जबकि सबको पता है कि प्लेन का इंजन कितना ज्यादा पावरफुल होता है। अगर इसके पीछे कोई गाड़ी रख दे तो उसको भी कई दूर उड़ा देता है और आगे कई फीट दूर खड़े इंसान को भी खींच सकता है। लेकिन इन वर्कर्स को इसलिए कुछ नहीं हो रहा है क्योंकि सफाई करते समय प्लेन के इंजन को 2 से 2500 आरपीएम पर रोटेट करते हैं, जिससे कि हाई आरपीएम से आ रहे पानी से ब्लेड पर मौजूद ऑयल लिबरी और जीवो के पीसेस पीछे से बाहर निकल सके। इससे ब्लेड का क्रॉस सेक्शन कम होता है, एफिशिएंसी बढ़ती है, इंजन का टेम्परेचर कम रहता है और टेम्परेचर कम होगा तो फ्यूल भी कम फूकेगा और यही सभी एयरलाइंस चाहती हैं।